ये क्या? अरे मेरे बिट्टू सिट्टू चिंडू, तुम दोनों क्यों नाराज लग रहे हो? अरे यार क्यों दुखी लग रहे हो तुम लोग तो? अरे देखो वो सामने, वो देखो मेरे गार्डन में। अरे वो जंगली जानवर ने मेरे खिलौने ले लिए। ओ नो, देखो देखो इतने प्यारे की मैंने टॉयज ले लिए। ओ नो, ये क्या? मैं खा जाऊंगा तुम्हारे सारे खिलौने को, मैं खा जाऊंगा। ओ नहीं, प्लीज मुझे मेरे खिलौने को मत खाओ तुम, प्लीज। ओ नो, हमें इनकी हेल्प करना पड़ेगी। अरे ये क्या? ओ नो, यहाँ देखो, यहाँ हल्क और स्पाइडरमैन को भी देखो। अरे ये भी हेल्प नहीं कर सकते। अरे जंगली जानवर ने इनको पकड़ लिया है। मैं खा जाऊंगा लोगों को। हो नो, टाइगर जंगली जानवर देखो, ये तो हल्क स्पाइडरमैन को खाने की बात कर रहे हैं। ओ ये देखो लंबे कानों वाला खरगोश कैसे स्पाइडरमैन को पकड़ा हुआ है। खा जाऊंगा मेरे ब्लैक स्पाइडरमैन को, खा जाऊंगा। अरे ये क्या? ओ नो, अरे ये क्या? अरे अरे तो डोर लोग पिटने वाले डोरेमोन खड़े। अरे तुम किस पे खड़े हो? तुम्हारे पास क्या है टोकरी के नीचे? चलो तुम नीचे उतरो, नीचे उतरो। मुझे कुछ हथियार मतियार लग रहा है मेरे को। चलो हम टोकरी हटाएंगे तुम्हारी, प्लीज। चलो चलो टोकरी हटाओ। चलो देखो क्या है। अरे मुझे तो गन लग रही है अंदर, देखो देखो। चलो टोकरी को हटाओ फटाफट। अरे जरा रुको यार तुम जरा। ओ वाह, अरे तुम्हारे पास गन है, तुम तो बताते ही नहीं हो मुझे कि तुम्हारे पास गन है। चलो अब गन से पिटाई करेंगे, मारो उसको। वाह बहुत बढ़िया, इसको भी पिटाई करो, मारो। ओ मारो मारो, जोर से मारो, मारो मारो। ये बिशुम, वाह एक में गिरा दिया। इसको भी मारो मारो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ये हमको भी बचाओ प्लीज, हमको भी बचाओ। ठीक है रुको रुको, तुमको भी बचा दे। मारो मारो मारो, ये बिशुम, वाह। टाइगर को दो, मारो। वाह, अरे लंबे कान वाले के कान तोड़ दो किसके। मारो मारो, कान में दो, मारो मारो। ये बिशुम, वाह बहुत बढ़िया। यार डोरेमोन, तुम तो पहले से तुम्हारे पास गन थी पर तुम तो दे ही नहीं रहे थे। ओ नो, ये क्या? सारे जंगली जानवर को लोड करना पड़ेगा। अरे नो, हमको मत ले जाओ प्लीज, मुझे मत ले जाओ प्लीज। तुम लोगों का बहुत हो गया, तुम बहुत गंदे जंगली जानवर हो। तुमने सबको हैरान करे हो, बच्चों को भी तुमने परेशान कर दिया हुआ है। तुमको अरे मत ले जाओ प्लीज। अरे भैया हमको मत ले जाओ यार, मत ले जाओ हमको जंगल में प्लीज, हमको कैद कर देंगे जंगल वाले प्लीज। अरे तुमको हम ले जाएंगे, जाओ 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 बच्चों, जाओ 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 ले जाओ। वाह, अरे क्या? अरे हमको तो कोई खड़ा कर दो यार। अरे ये आपने तो हमको हेल्प की। चलो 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 बच्चों, तुम तुम्हारे गार्डन में जाओ जाओ। अरे तुम्हारे पास तो वाह मुर्गा है खेलने के लिए। अरे तुम्हारे पास क्या है बिट्टू सिट्टू? ओ वाह, एलिफेंट है। और तुम्हारे पास फिश है। ये आप मिलकर खेलेंगे गार्डन में। वाह बहुत मजा आएगा, बहुत ही मजा आएगा। चलो। अरे ये क्या है यहाँ पे? अरे ढोलक पिटने वाला, तुमने हमारी हेल्प की यार, थैंक यू यार, तुम तो ये बहुत अच्छे निकले यार, हम तुमको बहुत। अरे ये क्या? ओ नो, ये किसके टायर दिख रहे हैं लोग तो? अरे देखो मिट्टी के अंदर किसके टायर है। अरे देखो देखो देखो, ओ नो टायर किसके? अरे ये तो मुझे गाड़ी लग रही है मुझे तो। ओ ये तो हैंड है हमारे पास। चलो हैंड से खुदाई करेंगे, करो खुदाई करो, मिट्टी हटाओ। चलो। ओ वाह, अरे ये तो मेरे सुपरमैन। अरे उसकी तो बुलेट बाइक है। अरे वाह क्या बात है, ये तो मेरे सुपरमैन की बुलेट बाइक है। ओहो वाह, चलो यहाँ रखेंगे हम। चलो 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 अब। ओ ये तो मेरी सुपरमैन की स्कूटी है। चलो इनको भी हम खड़ा करेंगे। चलो खड़ा करो, खड़ी करो करो करो। चलो। ओ वाह देखो कितने प्यारी स्कूटी है। चलो उसको भी निकालो, मिट्टी कितनी गंदी हो गई है हमारी स्कूटी। चलो चलो मिट्टी तो खाली करो, यहाँ रखो। चलो बहुत बढ़िया। अरे वाह क्या प्यारी हमारी स्कूटी है। अरे और एक स्कूटी है, बहुत बढ़िया। देखो ये सारी स्कूटी और बाइक किसकी है? हमारे सुपरमैन और हल्क की है। अरे हल्क चलो रे, तुम आ जाओ यार, तुम तुम्हारी बुलेट पे बैठ आओ। वाह यार बड़ा मजा आया मेरी बुलेट पे मुझे बैठकर, बहुत अच्छा लगा। अरे स्पाइडरमैन तुम भी आ जाओ, चलो। अरे वाह तुम्हारी तो बहुत प्यारी स्कूटी है। वाह ब्लू और येलो कॉम्बिनेशन में। अरे तुम क्यों गिर जाते हो यार, तुम बैठो यार आराम से। अरे वाह क्या सीट है, वाह बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया यार, बहुत मज़ा आया बैठकर मुझे तो। ओ मुझे भी बिठा दो कोई यार, मुझे भी बिठा दो। अरे रुको स्पाइडरमैन, तुमको बिठाएंगे हम। चलो बैठ जाओ, तुम बहुत बढ़िया लग रहे हो। अरे वाह तुम तीनों तो क्या बढ़िया लग रहे हो यार, बहुत अच्छी लग रहे हो तुम लोग तो।
ओ ये क्या हो रहा है? अरे ये देखो, ये प्रीति स्कूटी वाली और ऑटो वाले के अंदर झगड़ा हुआ है। अरे ये देखो, ऑटो वाले ने स्कूटी के ऊपर चढ़ा दिया। अरे तुम क्या करे ऑटो वाले भैया, तुम नीचे उतरो। अरे झगड़ा करना बुरी बात है, हमें झगड़ा नहीं करना चाहिए। चलो एक दूसरे को सॉरी बोलो। चलो पहले तुम नीचे उतर जाओ। अरे ये क्या? ओ नो, देखो हमारे प्यार से बैटमैन को तो क्या होगा यहाँ पे। अरे ये देखो जंगली जानवर। अरे ये तो स्नेक ने देखो कैसे कब्जे कर लिया है इसको। ओह नो बच्चों, ये देखो यहाँ बहुत गर्म का माहौल बन चुका है। यहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है और यहाँ पे देखो क्या होगा यहाँ पे। चलो हमें कॉल करना पड़ेगा। चलो देखते हैं यहाँ पे कौन हमको बचाना आएगा बच्चों। अरे वाह, देखो कौन आ रहा है। चलो बुलाओ बुलाओ बुलाओ। अरे ये क्या? अरे स्पेशल 4 व्हील लेके हमारे सुपरमैन आए हुए हैं हमको बचाने के लिए। अरे क्या बात है, वाह बस वाह। चलो सुपरमैन, चल तुम आ जाओ, तुम हमारी हेल्प करने के लिए। चलो पहले स्नेक को मारो, मारो स्नेक को, मारो स्नेक को मारो। वाह बहुत बढ़िया, मारो और दो बहुत अच्छे। यहाँ रुको, बहुत अच्छे। ओ चलो स्नेक को निकालो निकालो निकालो, बहुत बढ़िया। चलो निकालो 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 निकालो। वाह एक काम करो, इनको फेंकना, फेंक, बहुत गंदा स्नेक है। चलो तुम यहाँ बैठो बैटमैन, तुम यहाँ बैठो, बहुत बढ़िया। ये क्या, स्कूटर और रिक्शा को नीचे उतारना पड़ेगा। अरे तुम लोग झगड़ा मत करो यार, तुम लोग घर जाओ। चलो बच्चे, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। प्यारी प्यारी वीडियो देखने के लिए आपको बहुत मजा आएगा। प्यारी